गाइस दोस्तों आर्गन वेल्डिंग किस तरह से गाइस करते हो तो बता दो गाइस। ये एसएस का मेटल है, इसमें गाइस 315 के आसपास गैप है और अंदर का आप लोग पेंटेशन भी देख सकते हो कितना बढ़िया है। तो गाइस इस तरह भी आप लोग अगर पेंटेशन निकालना चाहते हो तो गाइस आप लोग को दो बात नोटिस करना पड़ेगा। एक, टॉर्च को बराबर से मूविंग करना है, बराबर से फिलर देना है। और गाइस जहाँ कहीं भी मेल्टिंग पॉइंट आएगा उसको देखिए कितना बढ़िया से मेल्ट कर रहा है। आप वीडियो के सेम प्रोसेस अप्लाई कर सकते हो। करंट थोड़ा बढ़ा लेना है और उसी जगह सेम जगह पे टॉर्च को बार बार मूविंग करने से जो पेंटेशन जो है मेल्टेड पॉइंट का बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए गाइस, वीडियो पसंद तो लाइक कर दीजिए, पेज पे नहीं तो फॉलो कर लीजिए।